big congratulations. The trailer is getting a huge response from the audience. So, I would like to know, first of all, how you are getting the response from your friends, from the industry. It's been very, very positive, honestly, very positive. So far. Everybody's loved it. Yeah. Everything has laughed along the way. So, that was always our intention. And luckily, we've managed to do what we wanted to do. Yeah, and plus the film is also like that. It's a very positive, happy, you know, fun-filled, entertaining film. It's a complete, total family entertainer, I would say. And that's what people are really appreciating about it. So, we are, as a team, very, very happy. And what you see in the trailer is what you're going to get. Yeah. She's happy, I'm also happy. But we are not that happy that y'all are thinking. But that's where the confusion begins, because she's also Harpreet Kaur, I'm also Harpreet Kaur. And because iske chakkar mein main kahan phans jati hu, kaun kiske aage bhaag raha hai, piche bhaag raha hai, baju mein bhaag raha hai, wo aapko film dekhne par pata chalega. But it's a proper comedy caper, and you know, total, yeah. Comedy of errors. Yeah, and if you've seen the first part, then you'll know by now that wherever happy goes, trouble follows. Yeah. So, here we are in China, and this time I have caused trouble again. But for this happy has to bear the brunt of the trouble that I've caused. Yes. So, that's what the film's about. What was your first part and what was your reaction when you got this script? Yeah, yeah, I saw the first part and I really loved it. I think Diana was fantastic in it as happy, and everybody, I think you know, the thing that the audience has also really loved about the first part was all the characters. Each one was so wonderfully written, etched out, how they had their role to play in taking the story forward. The chemistry between all the characters was really what was loved. And that's what we brought back in this film. So, for me to do this film, you know, all the elements that we loved were there, and we were giving something new, which is taking the film to China this time. I was new, Jassi was new. And otherwise, everything else was the same. So it was a perfect mix. Yes, Diana, how was it to have another happy in the film? Amazing. Two happies means what do you expect? Double happiness. So it was really fun. And because the film is also in the spirit of, you know, being this really fun, crazy, quirky film, I think just added to it to have Sonakshi and Jassi on board with us this time as well. And it just made it double the fun. हमने एक्चुअली बहुत सारी जगहों पर शूट किया. हमने मलेशिया में शूट किया है, बैंकॉक में शूट किया है, चाइना में एक्सटीरियर पोर्शन शूट हुए हैं, अमृतसर में शूट हुआ है, मुंबई में शूट हुआ है. तो ये एक मतलब हमारा टूर हो रहा था जब हम ये फिल्म शूट कर रहे थे. बट कैसे हंसते हंसते कट गया पता भी नहीं चला, क्योंकि इतना पॉजिटिव एटमोसफियर था पूरे सेट पर. And we just had a great time. Yeah. हीरो बन रहे थे ना मुदस्सर सर. अरे नहीं, हम लोग गोल्डन टेम्पल के बगल में एक मार्केट प्लेस है जहाँ पर हमारा शूट हो रहा था. एंड जब हम एंटर तो कर गए, तब ज़्यादा लोगों को पता नहीं था कि यहाँ पर शूटिंग होने वाली है. पर जैसे ही पता चला, भीड़ इतनी बढ़ गई. ऑनेस्टली मैंने भी इतनी सारी भीड़ पहले नहीं देखी है, यू नो, एक जगह पर. और वो जगह बहुत छोटी छोटी गलियाँ थी वहाँ पर. तो वहाँ पर जब भीड़ आ जाती है तो निकलना बड़ा मुश्किल हो जाता है. तो ऑब्वियसली एक सिक्योरिटी सिचुएशन बन चुका था, यू नो, नॉट ओनली फॉर द एक्टर्स बट फॉर द एंटायर यूनिट. तो हमारे डायरेक्टर सर कूद गए मैदान में और उन्होंने सब चीज़ें अपने हाथ में ले ली, जैसे वो हर चीज़ लेते हैं. उनको फिल्म लिखनी है, डायरेक्ट करनी है, खुद का असिस्टेंट बनना है, लिरिक्स लिखने हैं, सब करना है उन्हें. तो वो सिक्योरिटी भी बन गए वहाँ पर. एंड नो, हिज प्रेजेंस ऑफ माइंड रियली रियली हेल्प्ड अस, और हम वहाँ से सेफली निकल पाए. और थोड़ी सी चोट उन्हें लग गई, किसी ने अपना कोना उनके पेट में मार दिया. बहुत आए ही उसे कहा आई थिंक मुदस्सर की लिखने की खासियत यही है कि वो कॉमेडी भी जब लिखते हैं तो वो एक होलसम कॉमेडी होता है, वो ना कि माइंडलेस होता है. वो एक लॉजिकल कॉमेडी होता है जिसमें स्टोरी होती है, वो आगे बढ़ती है, इमोशंस होते हैं जो सही जगह पर आते हैं. यू नो, सो दैट इज़ व्हाट आई रियली लव्ड अबाउट इट. एंड इस फिल्म में इतना हमें सबको इनफैक्ट ये डिस्प्ले करने का मौका मिला, ना सिर्फ कॉमेडी बट इमोशंस एज वेल. मुझे एज अ जॉनर
ऑनेस्टली कॉमेडी बहुत पसंद है क्योंकि आई लव टू लाफ एंड आई लव टू मेक पीपल लाफ सो आपको क्या पता मेरे वजह से नहीं हो रही है आपने अजूज कर लिया मेरे वजह से नहीं हो रही है बस सब ब्लेम मुझ पर ही डालो आप मतलब ये आप मुदस्सर को ब्लेम करो क्योंकि हर फिल्म में वो जिमी सर को घोड़ी पे या तो छोड़ देते हैं या मंडप में छोड़ देते हैं उन्हें लड़की मिलती नहीं है बट बेस्ट पार्ट है जब भी ये होता है फिल्म हिट हो जाती है तो हम खुश है अगर लड़की मिलेगी तो हम उसे भगा के ले जाएंगे No, I'm not like a happy at all. She's like a happy. She's a full happy. She might as well just be called happy. Harpreet, that's why I'm a happy. Kaise ho? Walk around. Yeah, I'm the opposite. I mean, I'm not to that extent, but I'm just not as spontaneous and impulsive. I think a lot before I do something or speak or, you know, I'm just more measured and I'm a little more calm than happy. इट्स अ ट्रिब्यूट ऑनेस्टली मोर देन एनीथिंग एल्स एंड ये जो गाना है इट कैप्चर्स द एसेंस ऑफ आवर फिल्म द बेस्ट आई फील व्हिच इज पंजाब मीट्स चाइना तो इसे रिकम्पोज किया है सोहेल सेन ने ना कि हम किसी कोई गाने को इमिटेट करने की कोशिश कर रहे थे बट वो इतना पॉपुलर है और यू नो चिंचिन चू इमिडिएटली आप चाइना के बारे में सोचते हैं जिस तरह से पिक्चराइज भी किया गया था हेलेन जी पर यू नो इतनी खूबसूरती से आप चाइना का ख्याल आता ही है तो पंजाबी बोल भी इस गाने में दिए गए हैं जो जस्सी ने गाए हैं खुद और चिंचिन चू का जो कोरस पार्ट है जो मेरी खुश किस्मती थी कि मुझे गाने का मौका मिला सो यू नो इट वॉज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस द रिस्पॉन्स हैज़ बिन गुड सो फार usually which is not the case in remakes people really find a lot of things to pinpoint and you know pick on that luckily for us it's not been the case the response has been very very good and I'm so happy about that you know lastly krishna ji ke hamare desh ke ex prime minister atal bihari vajpayee ji thank you very much yeah it's a very sad day for the entire country and I'm sure that we are all we're all grieving this loss kyunki उन जैसे लोगों की इस देश को बहुत बहुत ज़रूरत है एंड ही इज़ गिवन दिस कंट्री अ लॉट यू नो इन द पास्ट एंड वी विल डेफिनेटली मिस हिम आई थिंक आई मीन यस्टरडे वी लॉस्ट वन ऑफ आवर फाइनेस्ट विजनरीज एंड वन ऑफ द मोस्ट करेजियस लीडर्स दैट वी एवर हैड इट्स बिकॉज ऑफ हिम दैट इंडिया इज यू नो व्हाट इट इज टुडे बिकॉज अ लॉट ऑफ हिस्टोरिक इवेंट्स हैपेंड ड्यूरिंग हिज टेन्योर एंड सो इट रियली इज़ अ वेरी सैड डे अभी तो आप बैठ के बताएंगे ही 24th अगस्त को रिलीज हो रही हैप्पी तो भाग जाएगी अभी हैप्पी स्टाइल होगा ये आंसर करके ही हम दोनों भागने वाले हैं 24th अगस्त को हैप्पी फिर भाग जाएगी रिलीजेज इन द थिएटर्स प्लीज गो एंड वॉच इट एंड आई एम श्योर आप सबको बहुत मजा आएगा चलो अब भाई हैप्पी ओ सर आप सभी को बहुत बहुत मुबारक ट्रेलर को बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिल रहा है लोगों से पहले तो ये जानते हैं कि आपको पर्सनली कैसे कैसे कमेंट्स मिले इंडस्ट्री से आपके फ्रेंड फैमिली से बहुत अच्छे कमेंट्स मिले हैं मजा आ रहा है लोगों को एक मस्ती है एक मौज है जो देख के मजा आ रहा है ट्रेलर आई थिंक पहला पार्ट लोगों ने जब देखा होता है और उनको उनकी उम्मीदें होती हैं कि भाई कुछ ऐसा होगा और मज़ा आएगा तो 24 तारीख को हो रही है पिक्चर रिलीज़ बाकी तो 24 को पता लग जाएगा मेरी पहली फिल्म है तो मैं बहुत एक्साइटेड था जिस दिन ट्रेलर आना था क्योंकि मेरे घर वाले सारी फैमिली सारे फ्रेंड्स उन्होंने पहली बार देखना था मुझे तो उनका सबका रिएक्शन यही था कि वो पंजाबी फिल्में ज़्यादा देखते हैं तो उनको ये लगा कि यार ये तो उससे भी अच्छी चीज़ है कि एक तो बॉलीवुड में डेब्यू हो रहा है उनके लड़के का और इतनी अच्छी फिल्म इतनी अच्छी स्टार कास्ट इतना अच्छा और ट्रेलर का रिस्पांस मैं जब इससे पहले ही मैंने एक दो बार बात हुई मीडिया से तो मैं यही बोलता हूँ कि आपको पूछना नहीं पड़ता जाके कि ट्रेलर कैसा लगा लोग खुद आके आपको बोलते हैं कि यार बड़ा अच्छा ट्रेलर तो इस दोनों चीज़ों में आपको फ़र्क आप खुद ही
महसूस हो जाता है कि एक खुद आपको पूछना पड़ता है जाके, लोग बताते हैं कि बहुत अच्छा है, तो उम्मीदें बहुत हैं 24 तारीख को। कंफ्यूज नहीं हुए थोड़ा लोग बोलते हैं, आप तो बोल रहे थे हिंदी पिक्चर कर रहे हो तो इसमें आप चाइनीज़ बोल रहे हैं? नहीं, ऑलरेडी पहले स्नैपचैट अभी सब चलता है ना भाजी, उससे क्लियर कर दिया था कि चाइनीज़ थोड़ी है इसमें। नहीं, मैं हमेशा जिमी सर से भी ये बात मैं कर रहा था कल जब हम इंटरव्यूज़ कर रहे थे कि अक्सर हमारे हर इंटरव्यू की शुरुआत टचवुड बाय द ग्रेस ऑफ गॉड किसी ना किसी आप लोगों के प्यार से ही होती है, कि पहला सवाल हमसे यही पूछा जाता है कि सर ट्रेलर हमको बहुत अच्छा लगा और आप लोगों को क्या रिस्पॉन्स उसका मिल रहा है, तो ये एक बहुत हार्टनिंग चीज़ होती है किसी डायरेक्टर के लिए, बहुत मेहनत जुड़ी होती है एक फिल्म से, हर फिल्म से जुड़ी होती है, मगर बहुत अच्छा लगता है जब आप लोगों का प्रेम मिलता है, दर्शकों का प्रेम मिलता है। जी सर, आपसे जानना चाहेंगे, आपने बहुत सारे अलग अलग कैरेक्टर्स प्ले किए आप सबके जर्नी में, तो कॉमेडी करना कितना डिफिकल्ट रहा दूसरे जॉनर से अगर कंपेयर करें? मुझे बहुत मज़ा आता है यार कॉमेडी करने में, मैं तो चाहता हूँ कि और अच्छे रोल मिलें थोड़ी हल्की फिल्मों में, तो और थोड़ा मज़ा आएगा, क्योंकि ये तो एक ऐसा किरदार है जो पहले पार्ट में लोगों ने देखा हुआ है, बग्गे का किरदार, और लोगों को मज़ा आया। हमने ये सोच के नहीं की थी पहली वाली कि इतना कमाल का रिस्पॉन्स मिलेगा, मगर फिर जब आप दूसरा पार्ट करने जाते हो तो फिर आपको उम्मीदें होती हैं कि आप लोग एक्सपेक्ट करेंगे कि उससे बेटर, और ये मैं वादा करता हूँ कि इसमें मिलेगा वो मज़ा जो है वो सेकंड पार्ट में और ज़्यादा मिलेगा लोगों को। कहानी ने मोड़ ऐसा लिया कि कहानी पाकिस्तान से बाहर आ गई, तो बिलाल अहमद और ज़ोया जो हैं, मोमल शेख भी आपको नहीं दिख रही होंगी कहीं, बिलाल अहमद और ज़ोया जो हैं वो क्योंकि पाकिस्तान में छूट गए और कहानी चाइना की तरफ निकल गई, तो इसलिए आप उनको मिसिंग पा रहे हैं। मगर एक कमाल की बात मैं आपको इस फिल्म के बारे में बता दूँ कि ये बिलाल अहमद का किया हुआ कांड है जिसकी वजह से हैप्पी फिर भाग जाएगी का प्लॉट है, तो वो अभय देओल आपको फिल्म में ओमनी प्रेजेंट लगेंगे थ्रू आउट। ओके, जैसे सर आपकी ये डेब्यू मूवी है तो इतने नर्वस फील कर रहे हैं और क्योंकि इतने दिग्गज कलाकार हैं, जिमी सर है, सोनाक्षी है, टाइना है, जी इतना नर्वस फील कर रहे थे पहले जब आपका टेक शॉट? जब पहले शुरू करना तो उस टाइम था थोड़ा बहुत दिल में था कि पता नहीं, एक तो मुझे पता नहीं कैसे काम होता है यहाँ पे, बॉलीवुड इंडस्ट्री की पहली फिल्म थी तो इतने बड़े बड़े स्टार के साथ काम करना था, तो दिल में ये था कि ये ना सोचें किसको पकड़ के ले आए हैं सर यहाँ, इसको मुझे पता नहीं था इस चीज़ का, तो पर जब हमने एक दो दिन शूट किया तो उसके बाद क्योंकि माहौल सेट का ऐसा था, सब इतने पॉजिटिव लोग, सब इतने सपोर्टिव, हर बंदा, जिमी पाजी, पीयूष जी, सब डायरेक्टर सर, मदसर सर, सब ने इतना सपोर्ट किया कि फिर ये फील अपने आप निकल गई दिल से, तो अभी तो मैं एक्साइटेड हूँ, अभी नर्वस नहीं हूँ इतना, अभी तो मुझे ये है कि कब 24 तारीख आए और कब लोग फिल्म देखें और बोलें कि यार मज़ा आ गया। ओके, पर सर आपसे जानना चाहेंगे आपके परिवार का क्या टेक था जब ये डायलॉग आपने सुना रहेगा ट्रेलर में, तू गिल है तो मैं शेर गिल, क्या टेक, मतलब क्या था रिस्पॉन्स? मेरे बहुत सारे और भी दोस्त हैं शेर गिल हैं, तो वो मेरे को खुद ही भेज रहे हैं कि अगर तू गिल है तो हम शेर गिल हैं, तो ये पंजाब में हम सेम फैमिली से बिलोंग करते हैं, शेर गिल गिल एक सरनेम, सेम पीछे से फैमिली एक है, तो क्या है कि बहुत सारे लोग हैं वहाँ पे, गिल शेर गिल बहुत आम सरनेम है वहाँ पे, तो ये उनको एक नई चीज़ मिल गई है सबको बोलने के लिए कि अगर तू गिल है तो मैं शेर गिल हूँ। वो इंसिडेंट ऐसा हो गया था कि एक शॉट हमने लेना था जहाँ पे उनका जो किरदार है हैप्पी की, क्योंकि शादी होने वाली है तो वो उसकी शॉपिंग करने के लिए बाजार में, और मुझे, मैं कोशिश ये करता हूँ कि जितना रियल इन्वायरमेंट दे सकूँ उतना देने की कोशिश करूँ, तो हमने अमृतसर पे एक बाज़ार है जिसकी तंग गलियाँ हैं बहुत, वहाँ पे वो शॉट लेने के लिए हम लोगों ने डिसाइड किया, और जब तक हम शॉट रेडी कर पाते तब तक लोगों का इतना हुजूम हो गया वहाँ पे कि वो शॉट लेना बहुत मुश्किल हो गया शाम के वक्त में, तो हमने फिर डिसाइड किया कि ये तो लोग आ जाएंगे शॉट में, ये शॉट नहीं करते हैं, इसको हम दोबारा कर लेंगे बिना बताए या थोड़ा सा बेटर प्लान करके, तो मैं उनको गाड़ी की तरफ ले जा रहा था और कुछ एक लोग थे जो शायद उनकी तस्वीर खींचना चाह रहे थे, तो शायद उनके फ्रेम में मैं आ रहा था, तो उसमें एक भाई थोड़े से अपसेट हो गए थे, तो उन्होंने धर दिया था यहाँ पे। तो सर आपसे पूछा जाए कि आपकी शादी नहीं हुई, हैप्पी भाग जाएगी, मेरी आपकी शादी नहीं, कब होगी आपकी शादी?
सर आप आपकी आंखों में आंसू देख के मुझे खुशी होती है आप ये पूछते हुए जो आंसू हैं आपकी आंखों में दिख रहे हैं मुझे अच्छा है ना हो शादी तो कहानियां बनती रहेंगी अच्छी बात है क्या बात है ये अच्छी बात है ये भी फिल्म जो है वो हिट हो जाए बढ़िया है क्योंकि अगर कोई फिल्म डिजर्व करती है हिट होना तो आई थिंक ये वाली फिल्म करती है Well, I mean, to answer your question, improving relationships between countries is not really the responsibility of cinema, but cinema can contribute towards it. And I feel that 70 साल से लड़ रहे हैं कोई फायदा तो नजर नहीं आया मुझे अब तक तो अगर हंसी मजाक करके देख लिया जाए तो शायद उसका कोई अच्छा हल निकल आए ओके सर पहले तो बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिला है दूसरे को भी बहुत ही अच्छा ट्रेलर और रिस्पांस मिल रहा है और जरूर हिट भी होगी थर्ड के ऊपर भी हमने सुना है कि काम शुरू हो चुका है अगर उसके बारे में बता सके और कहीं ना कहीं करीना कपूर का भी इसमें रोल है प्ले करने वाली नहीं ये आप लोगों की मुस्तैदी की वजह से ये खबर फैली है दरअसल ये ऐसा ऐसा नहीं है देखिए कोई भी फिल्म के लिए सबसे पहले मैं ये मानता हूँ और बेहद बेहद विनम्रता से हाथ जोड़ करके कि किसी भी फिल्म के लिए पहले दर्शकों का प्यार मिलना ज़रूरी होता है किसी भी फिल्म मेकर को ये बोलता हुआ नहीं पाया जाना चाहिए कि फिल्म अब तक रिलीज़ भी नहीं हुई और वो अगली सीक्वल की बात कर रहा हो या तो इस वक्त जो है वो हरगिज़ हमारा प्लान नहीं है हम ये चाहते हैं कि इस फिल्म को उतना प्यार और उससे दुगना प्यार जितनी पहली फिल्म को मिला था वो एक बार इसको मिल जाए फिर उसके बाद जो है ऊपर वाले ने चाहा तो क्यों नहीं हैप्पियाँ बनाते रहेंगे जब तक आप हैप्पी हो रहे हैं हैप्पी से नहीं मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मेरा बॉलीवुड में ही डेब्यू हो रहा है इसी फिल्म से और इसी फिल्म से मैं मेरे गाने से भी डेब्यू हो रहा है मेरा पहला गाना है बॉलीवुड में भी वो जब मुझे सुनाया तो उसमें एक पंजाबी टच था जो मुझे लगा कि हाँ मुझे सूट करता है मेरी वोकल्स को सूट करता है तो हमने गाया वो स्टूडियो में वो बहुत अच्छा गया प्यार लोग देते हैं वो ज़रूरी नहीं है कि उनकी ही पार्टी के लोग वो एक ऐसे इंसान थे जिनको सब पॉलिटिशियंस जो हैं वो बहुत रिस्पेक्ट देते थे सारा कुछ करते थे तो इट्स अ बिग लॉस और आई वुड ओनली से दैट यू नो गॉड गिव द फैमिली द स्ट्रेंथ टू बेयर दिस ह्यूज लॉस अबाउट द सेम बेहद दुखद समाचार है और मैं एक खैर स्टेट्समैन तो वो सबके लिए और पॉलिटिशियन सबके लिए एक आला दर्जे के साबित हुए अपनी पूरी ज़िंदगी में बेहद अच्छे कवि भी थे तो एक दूसरा एसोसिएशन मैं उनकी शख्सियत से फील करता हूँ क्योंकि मैं लिखता हूँ और इट्स अ ह्यूज लॉस टू द कंट्री एन इनएविटेबल वन बिकॉज दैट इज़ द नेचर ऑफ लाइफ बट Nevertheless, a very huge loss and irreparable loss. Thank you. जी जब वो प्राइम मिनिस्टर थे तो मैं बहुत छोटा था पर मैं जितना उनके बारे में सुना है तो मुझे घर वालों से या सीनियर से यही पता चला कि वो बहुत अच्छे इंसान थे और बहुत कुछ किया है ऐसे लोगों की अपने देश को उनके एक्सपीरियंस की बहुत ज़रूरत है और हमेशा रहेगी तो बड़ा दुख है यहाँ पे सोनाक्षी जी मेरे पास में सेंटर में मैम सेंटर सोनाक्षी जी उमा जी यहाँ पे मैम सेंटर मैम
चलो चलो बड़ा थैंक यू नहीं रुको यार यस कौन थैंक यू कुमार कुमार सोना शिव एक सेकंड तुम्हारा सोना शिव सोना फील क्लियर फील क्लियर प्लीज फील क्लियर फील क्लियर जैसे जैसे तीनों का जैसे इसी हाँ तीनों excuse me side please side everybody mummy excuse me ma'am background clear chalo idhar aa jao solo solo sona ji solo ek second are jaga nahi re mama are lene do yaar pehle abhi karo sona ji ma'am send down sona ji yahan pe piche se clear ho jao piche se clear piche se clear dada clear yes ma'am ma'am उमा जी सुना जी उमा जी एक्सक्यूज मी हाँ सॉरी हाँ आप आ जाओ ना फिर हाँ यस मैम यहाँ पर मोबाइल यहाँ पर एक्सक्यूज मैम मैम यहाँ लुक कौन जैसे सोलो बाबा चला चला हाँ उमा जी एक सो सोलो सोलो जैसे जाना मत एक्सक्यूज मैम अरे मैम अरे बहुत ही ड्रामा बच्चे तो बच्चे बाप रे बाप आई मीन ये लोग किसी लेवल से टैलेंट के लेवल से बच्चे नहीं है ये हमको सिखा सकते हैं एंड बहुत मजा आया सबके सब एक नंबर के ड्रामेबाज हैं एंड वी जस्ट हैड सच अ फन टाइम हैप्पी हैप्पी टाइम वी हैड प्रमोशन तो हो ही रहा है कुछ नर्वसमेंट भी है प्रमोशन के साथ साथ कुछ नहीं खुशी है क्योंकि वातावरण इतना पॉजिटिव रहा है जहाँ पर भी हम गए आप लोग का भी रिस्पांस इतना अच्छा रहा है यू नो लोगों का भी रिस्पांस इतना अच्छा रहा है तो सब चीज़ें अबाउट दिस फिल्म हैव बीन वेरी पॉजिटिव तो उससे आई थिंक नर्वसनेस भाग जाती है एंड मैं बहुत एक्साइटेड हूँ 24th को रिलीज़ हो रही है फिल्म एंड फाइनली हो जाएगी एंड आप सब हंस पाएंगे जितना हम हंसे हैं शूटिंग के दौरान जैसी दिखे डायना जी बहुत बिजी है नहीं आज वो नहीं आ पाए इधर बट हम लोग कल दिल्ली जा रहे हैं दैट विल बी आवर लास्ट लेग ऑफ प्रमोशंस एंड पूरी टीम साथ में रहेगी सो आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट ट्रेलर लोगों को बहुत ही पसंद आ रहा है क्या फीडबैक मिला फैमिली मेंबर का दोस्तों का बहुत अच्छा इनफैक्ट जब मैंने पापा को ट्रेलर दिखाई ही लव्ड इट सो मच उन्होंने पूछा उन्हें पता नहीं था कि हैप्पी भाग जाएगी पहले आ चुकी थी तो उन्होंने पूछा कि ये फिल्म किसके बारे में है तो उन्हें समझाना पड़ा फिर उन्होंने पूछा डायरेक्टर कौन है तो वो इतने इम्प्रेस थे मुदस्सर से उन्होंने उन्हें घर बुला लिया एंड ही हैड कॉफ़ी विद हिम एंड हैड अ नाइस डिस्कशन टॉक विद हिम अबाउट द फिल्म तो वो बहुत खुश है ट्रेलर देखकर एंड ही इज़ लुकिंग फॉरवर्ड टू वॉचिंग द फिल्म एज़ वेल मेरे अटायर थैंक यू वेरी मच वेल ये अनामिका खन्ना का आउटफिट है अनामिका खन्ना का आउटफिट है ये एंड आई एम फीलिंग वेरी वेरी नाइस इन इट आई थॉट इट वाज एप्ट फॉर द ओकेजन इट हैज लॉट्स ऑफ ड्रामा एंड राइट फॉर ड्रामेबाज सोनाक्षी आप प्रियंका जल्दी शादी भी करने वाले तो क्या कुछ कहना चाहेंगे मोर मैं उनको कह दूंगी थैंक यू वेरी मच सी यू थैंक यू सो मच ओके जी क्या ड्रामा हमें आपकी तरफ से देखने को मिला जरूर जानेंगे लेकिन आप बच्चे इतने एक्सपर्ट हैं यहाँ पे कि उन्होंने मौका नहीं दिया हमें ड्रामा करने का इतने तेज़ हैं इतने छोटे छोटे बच्चे मैं हैरान हूँ कि जब मैं सोच रहा था कि जब मैं घर जाके पूछूंगा कि जब मैं इतना छोटा था क्या मैं ऐसा कुछ करता था मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं कि मुझे ये भी लगता मैं करता हूँ ऐसा कुछ पर बहुत तेज़ है और सच्ची बहुत टैलेंटेड हमने आपको गाना गाते हुए देखा जी आपने लोगों को अपने गाने के ड्रामे से लोगों को जी बताइए कैसा रहा वो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था क्योंकि मुझे भी जहाँ पे मौका लगता है यहाँ पे दिखता है कि लोग पंजाबी गाने सुनते हैं एंजॉय करते हैं मैं ट्राई करता हूँ कि उनको गाना सुना के जाऊँ पर मैं अपनी फिल्म की प्रमोशन के लिए आया था यहाँ पे हैप्पी फिर भाग जाएगी जो कि 24 तारीख को रिलीज़ हो रही है और जी टी वी का बड़ा बड़ा थैंक्स और सारी टीम का बहुत थैंक्स हाँ जी हाँ हैप्पी आई मेरे साथ थी पर अभी भाग गई है मुझे लगता है फिर से ढूंढनी पड़ेगी बड़ी मुश्किल से ढूंढी थी यहाँ पे भी जैसे नेशनल लेवल पे के प्लेटफॉर्म का फर्स्ट टाइम आप जी क्या कुछ देखने मिला क्या कुछ
बहुत अच्छा। इससे पहले मैं इंडियन आइडल के सेट पे गया था और अभी यहाँ पे आया हूँ। मुझे बड़ी खुशी होती है क्योंकि ऐसी इसकी बहुत बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है, मतलब ऐसे शोज़ की, इंडियाज़ ड्रामेबाज हो गया, क्योंकि फैमिलीज जुड़ी होती हैं तो आप ऐसे शोज़ पे जाते हो तो लोगों को पता चलता है कि फिल्म आ रही है और खुशी भी होती है देख के। ख़ास करके जो जैसे पंजाब के लोग देखेंगे तो मेरे लिए अच्छा फील करेंगे, तो मुझे भी अच्छा फील होता है जब मैं ऐसे शोज़ पे जाता हूँ, क्योंकि एक तो आप अपने दिल की बात अपने फिल्म के बारे में बताते हो, दूसरा आपको एक्सपीरियंस मिलता है, आपको पता चलता है कि कितने बड़े बड़े इतने जैसे यहाँ पे आके मुझे पता चला कि कितने छोटे छोटे बच्चों में कितना टैलेंट भरा हुआ है, तो ऐसी चीज़ों से आपको थोड़ा और अंदर से अच्छी फीलिंग आती है, आपको लगता है कि हाँ और मेहनत करो और अच्छा काम करो, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे इतना अच्छा काम कर रहे हैं तो आपको तो और करना चाहिए। सो जैसे फर्स्ट मूवी जी एक्टिंग बेस पे आप एंटर किए बॉलीवुड, जी कभी मिस भी कर रहे इसके साथ साथ अपनी सिंगिंग को? नहीं, मैं मिस नहीं करता, उसका कारण ये है क्योंकि मैं गाना मेरा ऐसे है कि गाना मैं सोऊं जागूं जब मर्जी करूं, वो मेरी एक ऐसी चीज़ है जो मैं हमेशा ही करता रहता हूं, तो वो ऐसे मिस नहीं हो रही। पर हाँ, शूटिंग करते भी साथ में गाता रहता हूं। इस फिल्म में भी मैंने एक गाना गाया, मेरे और सोनाक्षी ने दोनों ने गाया, तो इसी साथ साथ चलता रहता है। सो जैसे प्रियंका जल्दी शादी भी करने वाली है, उनकी एंगेजमेंट होगी, सो क्या कुछ कहना चाहेंगे प्रियंका चोपड़ा? जी मैं तो उनको बेस्ट विशेस देना चाहता हूँ, बहुत अच्छी बात है कि शादी कर रहे हैं और अभी तो ये तो शादी का सीजन चल रहा है और मैं अपनी तरफ से तो बेस्ट विशेस दे सकता हूँ। सो रक्षाबंधन आ रहा है, क्या कुछ कहना चाहेंगे? रक्षाबंधन के लिए मैं यही कहना चाहता हूँ, मैं भी जा रहा हूँ कनाडा, मेरी सिस्टर्स कनाडा रहती हैं, और आपको भी बोलता हूँ कि अपनी फैमिली सबसे पहले होनी चाहिए, क्योंकि हर चीज़ मिलती है। आज यहाँ पे एक एक्ट भी किया था बच्चों ने पेरेंट्स के लिए, तो मैं वही बोलना चाहता हूँ कि पैसे से आप हर एक चीज़ खरीद सकते हो, रिश्ते नहीं खरीद सकते, तो ये रिश्ते भगवान की तरफ से आपको मिले होते हैं, तो उनकी कदर करो। और सिस्टर एक ऐसी ऐसा रिश्ता है भाई बहन का जो मुझे लगता है सबसे पवित्र और सबसे अच्छा रिश्ता है, जिससे बोलते हैं कि जिसमें एक अलग सा प्यार होता है, झगड़ते भी हो वो भी करते हो, पर ये एक दिन होता है जब आप पूरे साल में एक दिन अपनी सिस्टर के लिए निकाल सकते हो। तो जो भी लोग अपने घर से दूर रहते हैं अपनी सिस्टर के पास ज़रूर जाएं और रक्षाबंधन पे रक्षा बंधवा के आएँ। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, थैंक यू सर, थैंक यू। बहुत मज़े आए, आई मीन सोनाक्षी जस्सी दोनों हैप्पी फिर भाग जाएगी प्रमोट करने आए थे, मज़ेदार फिल्म है, मुझे खुद ट्रेलर बहुत पसंद है, तो उनके साथ बहुत और मज़ा आया फिल्म को प्रमोट करते वक्त। एंड आई थिंक यू नो वो दोनों बहुत ही कमाल के परफॉर्मर्स हैं, सिंगर्स हैं, बहुत ही मल्टी टैलेंटेड एक्टर्स हैं, सो आई तो हैड अ फुल ब्लास्ट। एंड खूब बच्चों ने भी हरकतें की, हंसाया, मिमिक्री की, शक्लें बनाई, तो हम लोग सब उनके साथ बच्चे बन गए। और आपकी तरफ से हमें क्या ड्रामा देखने को मिला, क्योंकि अंदर का जो सेगमेंट हमें शूट करने को है, करेक्ट, आप देखिएगा सेगमेंट बहुत एंटरटेनिंग है, मतलब हमने भी लाइक आई सेड ना कि बच्चों के साथ आप भी बच्चा बन जाते हैं, तो मैं भी शक्लें बना रही थी और डांस कर रही थी और सब कुछ कर रही थी, सो इट वाज अ लॉट ऑफ फन, इट वाज अ लॉट ऑफ फन। आई सॉ हैप्पी भाग जाइए, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है एंड आई थिंक बहुत अच्छे से लिखी गई है और बहुत अच्छे से परफॉर्म्ड है, बहुत वेल डायरेक्टेड है। आई थिंक बहुत रेयरली कोई फिल्म आती है जो बहुत ही फनी होती है, बहुत एंटरटेनिंग होती है, एंड द सेम टाइम यू नो उसको उर्दू को इतने अच्छे तरीके से उसका यूज़ किया जाता है, सो आई रियली इंजॉयड यू नो हैप्पी भाग जाएगी फॉर द लैंग्वेज एंड फॉर द ह्यूमर एंड ऑफ कोर्स ऑल द एक्टर्स, आई थॉट एवरीवन वाज सो गुड। माय फेवरेट ऑफ कोर्स इज जिमी शेरगिल, आई थिंक ही इज ब्रिलियंट एंड आई थिंक फ्रॉम द ट्रेलर्स ऑल्सो इट्स लुकिंग लाइक ही इज going to be very good. I mean, sabhi acche hain, but I think he is going to be very good. So, Priyanka, jaldi shaadi bhi kar rahi, Priyanka Chopra. So, kya kuch kehna chahti hain unke liye aap? I just want to wish her all the best and congratulations to her and Nick and I think happy married life. So, Huma, lastly, Raksha Bandhan bhi aa raha hai. Kis tarah aap celebrate karne wale hain? वो तो मेरे भाई से पूछिए ना, वो मुझे क्या गिफ्ट देने वाला है, उनको देना चाहिए मेरे को, मुझसे कोई डिमांड होती है? मैं तो करना चाहती हूँ बट मुझे मना कर दिया जाता है कि ऐसे ये दिल का रिश्ता होता है तो मैं डिमांड नहीं करना चाहिए, तो मैं फिर चुप हो जाती हूँ। तो इस बार प्रेशर है मेरे भाई के ऊपर कि क्या देगा मुझे इस बार ही वो। हाँ, राखियाँ वो चैताली है यहाँ पे, वो खरीद के लाएगी मेरे लिए, माय मैरिज है, सो आई डोंट नो, यू हैव टू आस्क हर दैट क्वेश्चन। बट आई थिंक राखी इज सो ब्यूटीफुल, आई थिंक भाइयों को भी बहनों को बांधनी चाहिए, मैं तो मतलब खैर भाइयों को बांधती हूँ, बट आई थिंक इस साल वो मुझे बांधेगा, या आई थिंक भाइयों को भी बहनों को बांधनी चाहिए, बिकॉज इट्स नॉट जस्ट वन वे प्रोटेक्शन, आई थिंक बहनें भी अपने भाइयों को बहुत प्रोटेक्ट करती हैं अपने तरीके से, चाहे फिजिकली ना हो बट इमोशनली हो, मेंटली हो, स्पिरिचुअली हो, सो आई थिंक एक दूसरे को राखी बांधने की प्रथा शुरू होनी चाहिए मेरे हिसाब से। थैंक यू सो मच, थैंक यू, थैंक यू, वो मैम इधर सेंटर राइट।
समीक्षा ए संजय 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 ए संजय Now, how many people know what, how are we here and why are we here? Kaun? Tell me. How many people know happy kahan bhaag rahi hai? Aur kyun bhaag rahi hai? Kis zyada bhaag rahi hai? Yes, no, I don't know. Please. How do you know China, Baba? How do you know China? Shadi se bhaag rahi hai, cha. Who said China? Somebody said China. Ah, sir, how do you know China? Letters behind? Chopstick hai. Bhai, to Oshiwaru milte momos to. छी बहुत रेसेस है गुवाहाटी में मिल सकते हैं गुवाहाटी में मिल सकते हैं तू दिल्ली आ जाना पूरी फिर कभी पीछे वांटेड पोस्टर भी वांटेड पोस्टर का अच्छा अच्छा कौन का कह रहा चाइनीज लिखा एक तो कैंटोनीज और मैंडरिन होते हैं तुम दोनों सारे लैंग्वेज को भी पता नहीं छी यार आई एम सो हैप्पी की मूवी दिल्ली से नेवर होता हैप्पी फिर उठा ली यू नो कुड हैव बीन पॉसिबल यू नेवर नो हाउ मेनी पीपल वर इन द बस राइड पाजी वाज देयर हाउ मेनी वर इन द बस राइड How was the bus ride? Tell me. Tell the others how was the bus ride. You. धक्के मिले. अली फजल को घूरना देखना बंद करा था अभी. इसका मुंह खुल गया जैसे ऊपर चढ़ा. That's how it was, man. कौन कौन था यहाँ पे? कौन कौन? पाजी, what questions did you ask? क्या तूने ये? जब मैंने पूछा डायना पेंटी से क्वेश्चन पूछा कहते मैं सिर्फ इसको निहार लूँ. तेरा घर बसा हुआ है. गंजर. गंदा आदमी. उसको इसकी बीवी बाबू बुलाती है ये सबको पता होना चाहिए अरे कौन कौन था बस में आई डिडंट नो हु एल्स वाज देयर कौन सी बस देयर वाज अ बस ओह यू डोंट नो दिस सो वाज दिस बस दैट वी वांटेड टू चेक आई लाइक शी हैज नो क्लू अबाउट इट कैन यू स्टॉप डूइंग ड्रग्स इन द आफ्टरनून प्लीज लाइक 2:30 चुमी चुमी No, so how many? So how did we figure out? Did we figure out anything, Baji? Did we figure out anything, Simran? Did we figure out ki kahan hai, kaun si happy bhagi hai? See, you saw Dina, right? You met Ali. You met Piyush. Piyush hates who? Bagga. Why does he hate him? And who? There was one more person who had asked Dina when we saw Dina. She said, "Ki agar wo yahan hai, to bhagi kaun hai?" Remember who was the one that asked that question? Nobody? I like these guys. I like they were like 60 media people, digital media. Nobody asked a question. They were all chatting. Oh, Janu, kahan ho? Like, none of them even bothered. Peeche do bande se phone pe lage hue. This is lovely. Can we get all the three people who were there in the bus with us, right? Can we get all of those three people? Can we get Piyush Paji? Can we get Ali Fazal? Can we get Dina Pente on stage, please? How did you enter the bus? Tell them that. मैं चढ़ के आया नहीं नहीं उससे पहले क्या कर रहा था उससे पहले मैं दरवाजा खोला भगवानी माता की कसम सच बता मैं तो उसमें फिट नहीं होता क्या कर रहा था ये जब से कैन वी गेट पीयूष पाजी आल्सो पीयूष पाजी बहुत किया दिस इज रॉन्ग प्लीज गेट द नेक्स्ट गेस्ट नो आई लव दिस गाय अ मैन व्हिच हु नीड्स नो इंट्रोडक्शन कैन वी गेट अनदर एंड कैन वी आल्सो गेट डायना अप आइए डायना लेट मी आस्क यू क्वेश्चंस टुगेदर ओनली Dina is left. Dina is a little, yes, she's there. No, she right here. Now, have you figured out? So, Happy is here. So, who has run away, Dina? I don't know. I'm very confused. Main hu happy. Teri bandi kyun bhagti hai hamesha? Bhai, I'm happy. She's happy. Gundu I'm okay. Is always I'm happy. Done. I don't. मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता. You're so happy today. नहीं नहीं मैं happy हूँ बाकायदा लेकिन मुझे क्योंकि आप कौन भागा है? ये तो दूसरी happy है. कौन? ये तो है बात. पाकिस्तान नहीं आई हाँ पाकिस्तान तो मुझे मैं पूरा मालूम होता अगर पाकिस्तान आती तो मुझे मालूम पड़ता पाकिस्तान में कहीं भी अरे बिल्कुल बिल्कुल कहीं भी पाकिस्तान में परिंदा फुल टूर हां फुल टूर बाकायदा हाउ डस दिस हैपन टू यू एवरी टाइम मैं देख रहा हूं कितना खींचोगे मैं बोला हाउ डस इट हैपन टू यू ऑल द टाइम व्हाट म्यूजिशियन ऑलमोस्ट नहीं नहीं हाउ इज अ म्यूजिशियन ऑलमोस्ट म्यूजिशियन एवरी मूवी नो नो हाउ डस हैप्पी रन अवे ऑल द टाइम
मैं तब से बोल रहा हूँ, मतलब वो मैं फोन पे बात कर रहा था उससे, वो ये कहीं क्या है, ये क्या है, ये अरे ये तो वो है, हैप्पी है। तो अभी पता चला ना, उससे पहले तो नहीं पता था ना भाई, पंजाब में बहुत हैप्पी है, राजौरी गार्डन में बहुत है। हाँ। हैप्पी प्रिंस बॉबी गोल्डी लग के आते सरदार बाहर आ जाते हैं, वहां के लोग टाइटल टाइटल रखेंगे तो क्या होगा, कहाँ का नफरत क्यों है मुझे बताया, नफरत के लायक ही वो इंधन। अरे वो ऊपर से लेकर नफरत का पुतला है साला वो, और क्या, बग्गा बग्गा आदमी है क्या, इंसान की कड़ी में डालते उसको। मुझे ऐसे क्यों लगता है उसकी जिंदगी में एक ही काम है, शादी के कार्ड छपाना, शादी के कार्ड नहीं, हैप्पी के शादी के कार्ड छपाना, शादी करनी है उसे। हाँ, हैप्पी से 50 बार शादी करनी है उसको, इस बार भी इस बार जो है आपके वो हैप्पी के पीछे पड़ गया, हैप्पी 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 हैप्पी, पिछली बार साथ था, पिछली बार पीछे कैसे छुड़ाया था उन्होंने पिछली बार, ऐसा क्या किया था उसको, कार्ड छापने को बोल दो बस, वो अभी जूम है या कहीं होगा, कार्ड ही बांट रहे हैं या बट रहे हैं उसके, he just add, अब क्या है उसका फिल इन द ब्लैंक रहता है। अच्छा, बग्गा का जैसे वाला ना कोई भी, अब तो बिकॉज वो पार्ट 1 पार्ट 2 पार्ट 3 चलता ही रहेगा, नाम बदलता रहेगा, पार्ट 3 में कैसे क्या नाम हो सकता है वो नहीं, उसके लिए वो एक व्हाइट टी शर्ट वाले को बुलाना पड़ेगा। व्हाइट टी शर्ट वाला मुदस्सर? नहीं तो अच्छा, ये अली को सर रोन मिलना नहीं वाला, इसके बारे में बता रहा हूँ, सारे जोक्स फीके कर रहा हूँ ना, बहुत ही गंदा है ये आदमी। यू हैव एनी क्वेश्चंस फॉर दीस गाइस? नहीं, नई कास्ट आ चुकी है, हमारे लिए कुछ नहीं रह गया। हाँ, फोन उठा लो पहले से वाला, ये एम्बुलेंस की सायरन वाले जो रिंगटोन्स लगा रखे तुम लोगों ने। एनी क्वेश्चंस फॉर दीस गाइस? Wow, you're justifying your salary. This is awesome. I just want them to justify the salary for once at least. No. But are you trying to rub it in? अच्छी चली थी भाई पहला पार्ट। हाँ, क्यों मुझे मिल गई थी happy? How do you feel कि अच्छा, जब पहला पार्ट बहुत अच्छा चला रहा है? आप बस हो गया ना तो। क्यों चला था ये बताएं? दूसरा आने दो ना। पीयूष पाजी। हाँ बोलो। उस्मान भाई बताएंगे। पहला पार्ट बहुत अच्छा चला था। बहुत अच्छा, बिल्कुल। ये भी चलेगा। इसके अगला भी चलेगा। इसका अगला भी चलेगा। अगला भी चलेगा। पक्की बात है। चलता जाएगा ये तो, बाकायदा लंबी चेन है, ये कभी रुकने वाली नहीं। हैप्पी भागती रहेगी, भागती रहेगी, भागती रहेगी। तुम दिल्ली में क्या बोल रहे हो? तुम्हारा क्या? सो दिल्ली में भागते हैं, अरे अरे बोलो तो तुम क्या? सो दिल्ली में उठा नाम दिया था ना अभी, जैसे हैप्पी फिर उठा ली। हैप्पी क्यों उठा ली? ये दिल्ली में होता सर, दिल्ली से आप बेइज्जती कर रहे हो दिल्ली की। हां हां, वो यही होता है ना, गलत है सर। गुड़गांव, एनीबॉडी फ्रॉम दिल्ली यार? हैप्पी से ऐसी आवाजें यहीं से निकलती हैं, दोपहर को पी के बैठे होंगे राइट देयर। यू फ्रॉम दिल्ली? नो। Where in Delhi are you from? Where in Delhi? You're from Faridabad? Baba, to Delhi. Faridabad is passport se Delhi aane ke liye. Faridabad to Facebook hai kya? Bijli, pani, dhoop aati hai wahan. Listen. I like this how Faridabad se Bombay aayi hai. Tumhe Bombay bahut acha lag raha hoga. I know, like I live in Bombay now. Bombay. Where in Bombay do you stay? Hotel? No, where in Bombay do you stay? ये अंधेरी में रहते हैं सारे छिछोरे। मेरे घर में जितना बड़ा ड्राइंग रूम है उसको अंधेरी कहते हैं बॉम्बे में। एनी हाउ, लॉन्ग लॉन्ग स्टोरी। कैन वी हैव द प्रोड्यूसर्स अप ऑन द स्टेज प्लीज? यू लुक प्रीटी एज ऑलवेज। थैंक यू सो मच। शी लुक्स प्रीटी राइट? आई लाइक द वुमेन लाइक ओह दैट इज जेलेसी, दैट इज जेलेसी गेटिंग इन। मेरे लिए भी ही लुक्स वेरी प्रीटी राइट? नहीं है अच्छा, नहीं ऐसा वाला नहीं। अच्छा सर, फर्स्ट पार्ट वॉज एक्सट्रीमली सक्सेसफुल, वॉज इट समथिंग दैट यू एक्सपेक्टेड आउट ऑफ दिस द फर्स्ट वन? नहीं यार, मेरे लिए नहीं, मेरे लिए जितनी खुशी वो लाया था फर्स्ट पार्ट, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ उससे डबल खुशी ये लाएगा। अब इसको बॉक्स ऑफिस में आप देख लो। सो व्हाट पुशेस फॉर माय प्रोड्यूसर स्टैंडर्ड, व्हाट पुशेस कि आपको फर्स्ट से सेकंड पार्ट बनाना है, व्हाट पुशेस दैट? फॉर मी इट्स द क्रिएटर, द मेकर, जैसे मुदस्सर जो कहानी लेके आया, एंड माय टीम। आई एम मतलब हम लोग ये बनाते हुए बहुत वी वर रियली हैप्पी व्हाइल मेकिंग वन, एंड वी आर डबल हैप्पी व्हाइल मेकिंग टू। सो दैट्स द क्रक्स ऑफ इट। द फर्स्ट वन रैन टू पाकिस्तान, या फॉर ऑब्वियस रीजंस, बिकॉज़ गुड टू इट डजंट कीप हर हैप्पी, इट इज ट्रू। क्या मैं कमबैक दूं? नहीं, इट इज पंच लाइन, पंच बैक नाउ। सेकंड वन, वेयर इज शी गोइंग नाउ, बिकॉज़ ऑब्वियसली दिस इज, एक 5 मिनट रुकेंगे तो पता चल जाएगा। Are you guys ready to wait for 5 minutes? I like this is only one woman who's drunk enough to answer this.
Like just, she's the only one who's answering for Faridabad. I love you. I like these guys just picking on you for no reason now. For you as a producer, for you ma'am, when you look at a movie, what is the key essential key? This is it. Like this is what clicks. Because for me, at what point do you realize after reading a script or a story key, this is what we want to have? Of course, the content should be very good. And when you start enjoying the content and you feel happy listening to it, so I feel okay if, we should do it. And it's basically how beautifully is written the dialogue, and you make it makes you feel real, and you feel that you're in that world. Then I think that's what I feel, and I should produce the film. And what expectations from both of you, from the creative side? How much of when you look at a movie being made, how much of you oversee at any point? You say, "Ye nahi, ye theek hai. I'm happy the way it is going." It's purely a teamwork. मतलब जितनी मेरी ज़रूरत पड़ती है उतना मैं आ जाता हूँ. Otherwise, I think like in this case, I can really tell that it's been a very smooth journey. And क्योंकि हम one बना चुके थे, हम एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से जानते थे सब लोग as a team. So life इस बार थोड़ी ज़्यादा आसान थी हमारे लिए. And if you talk about the creative, there are inputs coming from everywhere. That's how I feel that film is made as a teamwork. Question to both of you, last one only. When you were looking at making the first one, were you ever in a thought process that this can lead to a sequel, or was this good enough to reach that, or the height it reached and the money it made or the success it carried that would lead to a second one? I think the success it carried and the way the audience reaction and overall everybody had enjoyed the film, and keeping everyone, the star cast, and in mind, and getting another sequel done and with the double Dhamaal, so I think that was perfect to come back as Happy Phir Bhaag Jayegi. I was like very sure about working with this team again. So, okay. With these actors and the director, ab wo sequel mein convert ho gaya. It's a plus thing. Otherwise, the film would have been there with these actors again. And that is how the experience was the first one. That is exactly yes, what I had to. Yes. All right, sir. I'll leave it to it, and let us know where she runs now. Let us know where she runs now, because I think everyone needs to know. ये कुछ वहाँ से guesses आ रहे हैं. मैंने 5 मिनट ही मांगे थे. हाँ कि वो China का poster है, वो chopsticks है. Most awaited, happy on stage, please. Sonakshi, can we have you on stage, please? Can we also get the Punjabi munda? Yeah, Gabru Jawan. The Gabru Jawan. This is a happy coincidence. This is happy coincidence. हम plan करके नहीं आए हैं, yellow पहनना है. जी. Color yellow. Color yellow. One question before I invite everybody else. Happy Phir. Why? Why not? What do you mean why? Yeah. Because the script was amazing. The script was amazing. I really wanted to work with Anand sir and Mudassar and this wonderful team that they've put together. And I had no reason to say no. मुश्किल था वापस लाना इसे? मैं क्या बोलूँ अभी? मैंने तो सोचा नहीं था कभी कि मैं मिलूँगा सोनाक्षी सिन्हा को. तो मेरे लिए जब मुझे पहले बताया गया कि मेरे साथ सोनाक्षी सिन्हा है, तो ना निकलना मुमकिन ही नहीं था मुंह से. तो पहली चीज ये थी, और दूसरी मुदस्सर सर ने जब मुझे बताया कि ये हम सोच रहे हैं, ये करेक्टर है, तो हैप्पी मुझे लगा नहीं कोई रीजन कि मैं ना करूं. और मेरी पहली फिल्म थी, और पहली में इतनी अच्छी प्रोडक्शन हाउस, इतनी अच्छी टीम सारी, और सोनाक्षी सिन्हा, जिमी पाजी, पीयूष मिश्रा जी, सारे इतने अच्छे. They keep talking about you. Why is that you're so praised for? He's just a very nice guy. That's why we like to talk about him. I see. On it? No, I don't know. But they're talking about me. That's good. That's a good sign, no? So what all did he do in the movie before I call the last guy that I'm very fond of? What all did he do in this movie? He wrote the movie? Yeah, it's you directed? Yeah. It's my film, yeah. Nee, songs? Yes.
Dialogues? Lyrics. Yes. Lyrics. Lyrics? Yes. Yeah. कितने पैसे बचाए हमने इस वाले में? उन्होंने बहुत मज़े। How many people did we not pay? No, he was his own AD also on set. हाँ, इसका AD है। ना काट ले तू अपनी। बिल्कुल छोरा। Can we get also the cutest guy I ever met and the most saintest people of the all? अपार शक्ति खुराना। First of all, इनको हक करके बहुत मजा आता है। बाजी कैसे हो? काफी सारी चीजें हक करता है आदमी। मेरे जो आपने बोला ना कि ये भी थे सॉन्ग्स भी लिरिक्स भी और उसे एडी भी ऐसे बोला तो मेरे पीछे एक जोक आ रहा था ऐसे मगर एडी चोटी का जोर लगाया उन्होंने हर तरह से सॉरी फॉर द बैड जोक अच्छा सर थैंक यू स्टिल एट इट या कभी मत छोड़ना तुम चाहे शूट पे जाइए यहां पे बुरे जोक्स तो होने चाहिए ना बाजी बिल्कुल होने चाहिए मदद से सर सब कुछ करते हैं अच्छे जोक्स का जो सारा जिम्मा है वो इस फिल्म में बुरे जोक्स का मेरी पर्सनल लाइफ है वो हैप्पीनेस वाला हैप्पीनेस वाला हैप्पीनेस वाला दिस इज नाइस दिस व्हाई मोर दिस सर नो व्हाई मोर दिस सर अरे ही इज सो क्यूट मुझे पता था कि ऐसी कोई रैंडम सा रीजन निकलेगा ओके सो फर्स्ट टाइम एक बात बताइए आप लोगों ने पहले भी किया है या पहली बार कर रहे हैं ये पहली पैसे लेके पहली बार फ्री में काफी बार दोनों दिल्ली वाले सर क्या करें ओके सो जब मैंने पहली हैप्पी देखी फ्राइडे को ही देखी और फर्स्ट फ्राइडे को ही मैंने मैसेज किया सर को कि आई रियली लाइक योर फिल्म मैंने जीवी पाजी से नंबर लिया एंड आई वाज लाइक व्हेनेवर यू डूइंग योर नेक्स्ट प्लीज लेट मी नो एंड मुझे पता नहीं था कि वो प्लीज जेन्युइनली प्लीज हो जाएगा थैंक यू सो मच सर आई हैड अ ग्रेट टाइम एंड सिंस देन यू हैव चेंज्ड द फोन नंबर राइट ऐसा कुछ ऐसा है कुछ नहीं तभी नहीं मिल रहा है क्या हो रहा है कैन वी ऑल्सो हैव द आई नो आई वाज लाइक कॉल एवरीबॉडी कैन एवरीबॉडी कम अप बड़े भाई हैं उनका यहाँ पे होना बहुत जरूरी था एक्चुअली जिमी सर का बहुत ही अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस में वो नहीं आ पाए यू कैन सी हिज कॉन्ट्रीब्यूशन एंड वॉट ही मीन्स टू दिस फिल्म वॉट ही मीन्स टू ऑल ऑफ अस एक्चुअली हियर सो या ऑन बिहाफ ऑफ हिम ऑल्सो थैंक यू एवरीबडी for turning up. Thank you, guys. Questions? Questions? हाँ सिमरन तू ही पूछ रहा खाली आनंद सर आपसे सवाल है फर्स्ट ऑफ ऑल कंग्रेचुलेशन टू योर टीम बहुत ही बढ़िया ट्रेलर रहा है मेरा सवाल आपसे आनंद सर कि जिमी सर के साथ इस फिल्म में इंसाफ होगा कि नहीं मतलब तनु वर्स मनु से हम देखते आए कभी लड़की मिली नहीं एंड टाइम पे हमेशा छोड़ के गई हैप्पी भाग जाएगी में वैसे तो इस बार कुछ उम्मीद है इंसाफ मिलने की यार जब उनको नहीं मिल रही है ना वो ज्यादा स्कोर कर रहे हैं तो मुझे लग रहा है करने दो ना कई बार ये भी चीज अगेंस्ट जाती है एक क्यूट आदमी ऐसा रह जाए थोड़े टाइम तक अच्छा लगता है थैंक यू सर मुझे लगा नहीं आप मेरे बारे में ऐसा कुछ बोलोगे नेक्स्ट क्वेश्चन सर माय क्वेश्चन वाज व्हाट वाज द एटमॉस्फेयर ऑन द सेट जब यहाँ पर जो एटमॉस्फेयर तो वहाँ शूटिंग के टाइम कैसे रहा कि सवाल है किसके लिए सर सबके लिए ये सबके लिए काफी लंबा आंसर होगा ये मुदस्सर आप दे दीजिए सर आपने देखा ही होगा वी एक्चुअली आर वी लुक फॉरवर्ड टू मीटिंग वन अनदर ऑल ऑफ अस तो सेट पे भी ऐसा ही कुछ माहौल होता था हमने कभी ये सोचा ही नहीं कि हम कोई बहुत सीरियस काम कर रहे हैं सब इकट्ठा होकर के एक हंसी मजाक वाली फिल्म है उसको उसी स्पिरिट में और हम दोस्त बहुत अच्छे हैं एक्चुअली सारे तो उस वजह से वो एक सर्टेन एनर्जी आपको नजर आई होगी वी रियली लुक फॉरवर्ड टू मीटिंग एंड सीइंग वन अनदर सो दैट वाज द एटमॉस्फेयर प्रीटी मच ऑन द सेट आई होप आई एम नॉट स्पीकिंग टू सून वाज दैट द एटमॉस्फेयर ऑन द सेट एब्सोल्युटली आई थिंक ट्रेलर से आपको अंदाजा मिल ही गया होगा कि कितना मजा आया हमें ये फिल्म बनाते हुए And honestly, everybody just got along so well with each other. It was, we had some tough locations to shoot at, tough weather to face, you know, during the shoot. But together as a team, we just stood strong with each other and we had a wonderful time. Agar pehli film ki director se hai mera sawal. Ji, idhar. Ji. Agar pehli film ko dekha jaye, to wo film shuruaat में तो अच्छी थी ही लेकिन माउथ पब्लिसिटी से काफ़ी आगे गई क्योंकि उसकी कहानी बहुत अच्छी थी और बहुत छोटी छोटी प्यारी प्यारी चीज़ों को उसमें डाला गया था तो इस फिल्म में वो मासूमियत और वो कहानी के लेवल पे देखिए किसी भी राइटर की और डायरेक्टर की कोशिश ये होती है ख़ास तौर से उस पर जब ये वाली जिम्मेदारी आती है कि अपनी ही फिल्म
का वो दूसरा भाग बनाए, तो ये जिम्मेदारी आती है उस पर कि जो इनोसेंस, जो ऑनेस्टी ऑडियंस तक किसी लेवल पे पहुंची थी वो उसको बरकरार रखे. हम जब मैं राय साहब के पास इस फिल्म की कहानी को लेकर के गया था तो हमने सिर्फ और सिर्फ उसी के बारे में सोचा था कि कोई एक चीज़ है जो जो ऑडियंस को उस फिल्म से जोड़े रखती है और जोड़े रखती आई है, और वो चीज़ हमको इस फिल्म में नहीं खोना है. तो हमारा अटेम्प्ट कभी ये नहीं था कि ओ हम सीक्वल बना रहे हैं, आओ कुछ बड़ा बनाते हैं, आओ इसको कुछ यू नो लेट्स मेक दिस मोर एक्सपेंसिव बिगर, लेट्स कन्वर्ट इट इनटू अ फ्रेंचाइज. वो नहीं था एक्चुअली. हमको ये लगा अरे ये बात छू गई है किसी को तो ये बात क्यों ना और कॉन्फिडेंस के साथ क्यों ना दुबाला करके ऑडियंस तक पहुंचाई जाए. तो यही एक एफर्ट. मैं उसमें ऐड करना चाहता हूं, अक्सर ना मुदस्सर सर 10/10 होते हैं और उस पर 10/6 करके उसको देते हैं बात को. जो आप जिस इनोसेंस की चीज़ों की बात कर रहे हो, ही हिमसेल्फ इज़ अ वेरी ऑर्गेनिक एंड अ वेरी नेचुरल एंड काफ़ी यू नो इमोशनल बंदे हों खुद. वो उनकी राइटिंग में, डायलॉग्स में, गानों में हमेशा आपको नजर आएगा. सर आपसे ये सवाल था कि ये वाली हैप्पी फिर भाग जाएगी, पहले वाली हैप्पी से कितनी अलग, और अलग तो है ही लेकिन कितनी बेहतर है या उससे भी बेहतर है, कैसी? नहीं देखिए, मेरी नज़र में तो ऐसा है कि दो हैप्पियों के बीच में चुनना, कभी कभी इस मर्द को इस दुविधा में मत डालिएगा कि उसमें उससे ये पूछा जाए कि दो लड़कियों में से उसको एक चुनना हो. नेवर पुट अ मैन इन दैट स्पॉट. बट यू नो आई हैव रिटन बोथ, टू मी बोथ दी स्टोरीज आर माई बेबीज. आई कैन नॉट पिक बिटवीन द टू ऑफ देम. बट एक बात मैं आपको ज़रूर कहना चाहूँगा कि एक किसी मॉडल का ध्यान ना रखते हुए, किसी एक खाके का, एक ढांचे का ध्यान ना रखते हुए, आप ये बात पकड़ लेंगे इमीडिएटली कि ये हैप्पी और ये हैप्पी एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ हैं. यू नो दे आर वेरी डिफरेंट गर्ल्स, दे रिप्रेजेंट द सेम इमोशन विच इज़ हैप्पीनेस. आई यू नो व्हेन आई पिक द टाइटल ऑफ दिस फिल्म आई ऑलवेज एंड आई एट डिफरेंट टाइम्स सेड इट टू मेंबर्स ऑफ माई कास्ट, आई ऑलवेज बिलीव हैप्पीनेस इज वन इमोशन इन योर लाइफ. इफ यू डोंट चेरिश इट, डोंट लुक आफ्टर इट, डोंट प्रोटेक्ट इट, वो भाग जाएगा. You know, that for me has always been what the title stands for. So they are, for me, both these girls are two remarkable representations of happiness. Shrinakshi and Dina, aap dono se ye sawal hai. Jaise ki aap is film mein dono hi happy hain. Asal zindagi mein aisi kaun si cheeze hain, aisi kaun si baatein hain jo aapko hamesha happy rakhti hain? Mera kaam mujhe bahut happy rakhta hai. I think I live for my work and what I do. It brings me immense joy. बहुत मज़ा आता है एंड इसलिए आई डोंट ट्रीट इट लाइक वर्क, आई ट्रीट इट लाइक समथिंग दैट आई एम जस्ट सो पैशनेट अबाउट एंड दैट ब्रिंग्स मी अ लॉट ऑफ जॉय. काम के अलावा मेरी फैमिली, मेरे फ्रेंड्स, खाना, यू नो बेसिक थिंग्स, द स्मॉल जॉयज इन लाइफ. आई थिंक यू ऑल ऑलरेडी नो दैट गुड फूड मेक्स मी सो हैप्पी. And I think Anand also knows this because I don't know why it doesn't show. But I love working with Color Yellow because there are five. Because some girls have all the luck. Two lunches, two dinners, then one in between tea time snack, everything. Color wow, Yellow this is a special. Bas karo yaar, bas, please, bas, bas. This is embarrassing now. Sab ladkiyan jealous ho rahi hai yahan par. Mera khoon jal raha hai yahan par, meri atma jal rahi hai andar se. Anand sir, aapse sawal hai, aapke straight mein sir. आपके राइट में स्ट्रेट में जी आपसे सवाल है कि चाइना को ही क्यों चीन को चुना है, क्योंकि पिछले बार पाकिस्तान था और इस बार चीन है, और जो रिलेशनशिप रहे हैं इंडिया पाकिस्तान सॉरी चीन के हैप्पी भी रहे हैं, मिलते जुले हमेशा टाइम टू टाइम होते रहे, तो कोई खास कारण है? और कहीं ना कहीं से व्यंग्यात्मक तरीके से क्या हम वो भी देखेंगे इसमें फिल्म में? कहीं बारे में बेहतर मुदस्सर बताएगा, बट उससे पहले मैं ये बता देता हूँ कि कहीं ना कहीं एंड ऑफ द डे हम लोग फिल्में बनाते हैं, हमारा कुछ हम इसके बियॉन्ड कुछ नहीं कर सकते, पर ये हमारे पास एक मीडियम है जिसके ज़रिए हम कुछ दो चार बातें बोल देते हैं. उसका कितना असर होता है वो नहीं पता. मेन हमारा मकसद होता है आप लोगों का एंटरटेनमेंट, ऑडियंस का एंटरटेनमेंट. बट अगर हैप्पीनेस इन जगहों पर जुड़ जाए तो कोई बुरी बात नहीं है. अगर हमसे इतना भी हो जाए कि कहीं ना कहीं इसको हम उस चीज़ से कनेक्ट कर दें, एक हैप्पीनेस से कनेक्ट कर दें, चाहे आप पाकिस्तान की बात करें या चाइना की बात करें, सॉल्व हम में से कोई नहीं कर पाएगा. बट हम अपने मीडियम की तरफ से एक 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 खुशी, एक एक एंटरटेनमेंट, एक एक कॉर्डियल चीज़ आप बोल लीजिए, अगर हम दे पाएँ उससे बेहतर कुछ नहीं. कृषिका जी, मेरा सवाल आप एक्चुअली एक मैं ना आपके ना आपके सवाल में आपका जवाब था बहुत खूबसूरत. दरअसल क्या है, हास्य व्यंग जो होता है, यू नो ह्यूमर
through sarcasm or through satire, we should all develop an appetite for it. And क्योंकि रिश्ते नरम गरम रहते हैं इन मुल्कों के साथ, मुझे लगता है कि इसलिए और उस पर हंसने की ज़रूरत है, ताकि यही एक तरीका है रिश्ते सुधारने का. मैंने वन के वक्त पे ना एक बड़ी, किसी ने प्रेस के ही साथी ने मुझसे एक सवाल पूछा था, मैंने उनको बोला था कि, उन्होंने कहा था पड़ोसी को क्यों पिक किया आपने, मैंने कहा ऐसा है कि आप अगर एक घर में रहते हैं, अगर पड़ोसी बालकनी में कच्चे भी सुखाता है तो पड़ोसी पड़ोसी होता है, यू नो. तो वो जो एक एक फ्रेंडमीज वाले जोन में ख़ास तौर से ये दो मुल्क हैं, ऑल द मोर रीज़न दैट वी शुड हैव फिल्म्स दैट स्पीक अबाउट देयर कल्चर वर्सेस आवर कल्चर, a certain border tension that keeps propping up with both these countries. So yeah, actually that's a very good question. Sorry, I interrupted somebody. Yes, shoot. Industry में जिस तरह का चलन है उसके विरुद्ध जाकर आप woman oriented फिल्मों को इतना promote क्यों करती हैं, और इतने सालों से क्या आप confident रहती हैं कि वो अच्छा कर पाएंगी, चाहे वो नीलबट्टा सन्नाटा हो या बड़ी woman oriented फिल्म हो कंगना वाली? ऐसा कुछ नहीं है कि मैंने सिर्फ वुमेन ओरिएंटेड फिल्म प्रोड्यूस किया है, क्योंकि मैंने स्टार्ट किया था अनजान अनजानी और देसी बॉयज से, तो इट इज़ ऑल मेल्स ओनली इन दैट. सो ऐसे कुछ नहीं है, इट डिपेंड्स ऑन द कंटेंट विच आई रियली एन्जॉय. एंड यस, वुमेन ओरिएंटेड सब्जेक्ट एक्चुअली वुमेन कैन कनेक्ट इवन मोर, सो आई एन्जॉय दोज मोमेंट्स टू. Thank you. And we saw the song From Zero and everyone's talking about that. But as a director, how was it for you to shoot, you know, two superstars? And how was it to be on the sets with them? I was very happy there. I was really happy there. But does it get difficult to shoot two superstars and, you know, to have them in one frame? No, I don't think so. I mean, I've been very fortunate in that way. ये as a director नहीं जवाब दे रहा हूँ, as a person, as a human being बोल रहा हूँ. If you meet somebody और आपको उनके बीच में आप उनसे बात करते हो, अगर वो इंसान आपको समझ में आ जाता है, फिर वो स्टार नहीं रहता. वो एक ऐसा रिश्ता बोल दूंगा या एक ऐसा माहौल बोल दूंगा कि वो दोनों इतने बड़े हैं कि उन्होंने मुझे कभी ये महसूस ही नहीं होने दिया कि वो सुपरस्टार है. तो ये उनकी उनका बड़प्पन है. So since this is your debut film, so how was it shooting with everyone? And I also heard that you would sing songs to impress Sonakshi on the sets. So please tell us about that. नहीं, बहुत अच्छा था, क्योंकि मेरी पहली फिल्म थी तो मैं थोड़ा डरा हुआ था पहले, कि क्योंकि मैंने इतने बड़े सुपरस्टार्स के साथ काम करना था. पर जब मैं सेट पे गया तो मुझे पता ही नहीं चला कि कैसे सारे दिन निकल गए, स्पेशली क्योंकि सोना ऑलरेडी पंजाबी गाने सुनते हैं पहले से. सो उस टाइम मेरा एक गाना आया था तो मैंने सोनाक्षी को सुनाया, तो उन्होंने, इनको अच्छा लगा तो उन्होंने प्रमोट भी किया बड़े अच्छे से. सो उस टाइम मुझे पता चला कि यार ये तो पंजाबी लड़की है पूरी, क्योंकि इनकी प्लेलिस्ट में मैंने बाद में गाने देखे, सारे ऑलमोस्ट पंजाबी गाने ही थे. सो बड़ा मज़ा आया. सो बहुत अपनापन फील हुआ वहाँ पे, मतलब मुझे कुछ ऐसा नहीं लगा कि मैं पंजाब से आया हूँ यहाँ पे और ये लोग सब पहली बार मेरे साथ काम करेंगे. स्पेशली मुदस्सर सर ने मुझे बहुत सपोर्ट किया इस चीज़ में, सब लोगों ने, मतलब मुझे बहुत अच्छा फील हुआ, ऐसा लगा ही नहीं कि मेरी पहली फिल्म है. मोमेंट रिक्रिएट कर सकते हैं क्या दोनों के साथ में यहाँ? व्हाई नॉट, यू शुड. सोनाक्षी और डायना, आपसे एक सवाल है, दोनों हैप्पी से एक सवाल है. सिंस द मूवी इज बेस्ड ऑन एन एस्केप जहाँ पे मतलब हैप्पी भाग रही है, अपनी लाइफ में, रियल लाइफ में कोई ऐसा कोई एस्केप रहा है जो हिलेरियस रहा हो और जो यादगार रहा हो? I like Sonakshi has too many of those now. She's picking one. Yeah, कौन सा वाला बोलो? ये समझ नहीं आ रहा. But हुए हैं ट्यूशन टीचर से एस्केप, कभी कभी स्कूल से एस्केप, कॉलेज से, कभी कभी घर से एस्केप, कभी कभी अपराजी से एस्केप, बहुत हुए हैं. I have not really escaped so many things because I just don't have the knack for escaping, except in happy, I think. But yeah, like in college, a little bit here and there, I used to bunk class because it was very boring. It was 8 in the morning, so I used to rather sleep. तो happy हैं stage पे? अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ, आप happy नहीं हो? मैं भी happy हूँ. हाँ? नहीं, मैं तो हूँ ही. आप भी हो ना happy? हाँ जी, बिल्कुल. Life में happy हो ना? बिल्कुल. हाँ तो बस. मैं film की बात कर रहा हूँ. अगर ये दो happy के साथ, अगर
किसी एक हैप्पी के साथ में भागना हो तो किसके साथ भागना पसंद करेंगे आप? अपनी अपनी के साथ भागेंगे, एक दूसरे की लेके क्यों भागेंगे? आपने तो 3 का प्लॉट दे दिया मुझे. लवली, एक दूसरे की लेके भगा दूं 3 में? बहुत ही कलेशी आदमी है यार तू. हाँ, बट आज आप हैप्पी को ढूंढने भी गए थे तो आप हमें बताइए कि कहाँ कहाँ सर्च किया और कहीं मिली कि नहीं मिली आपको? भाई हर जगह हो गया वो, बस हर जगह गई है बॉम्बे में. मेरी तरफ ना देख, यू टुक इट प्लीज. नहीं अरे तू स्टीयर कर रहा था. नहीं मैं पूरा बॉम्बे आज शेयर कर ली है. हैप्पी साथ ही में थी मेरे, तो मेरी मेरी मुझे ज़्यादा दुख नहीं हो रहा था. इन लोग का थोड़ा इशू था, वो अभी सॉल्व हो गया, मतलब हो जाएगा सून. 3 मिनट का भी ट्रेलर है. मतलब ये है कि हैप्पी अभी इधर भागी है, पार्ट 1 में भागी थी, पकड़ में आ गई, शादी हो गई, सब हो गया. इधर क्या होगा पता नहीं है, अभी चाइना तक गए, वीजा लगा है बॉस, उधर भी लगा था वैसे. हाँ तो ये ऐसा है कुछ. मुदस्सर जी बोल भाई, गा दे तू, गाना गा दे. मैंने गा दिया. जसी, दिस इज व्हाट यू हैव टू सेड, जसी यूज्ड टू सिंग अ लॉट ऑफ सॉन्ग्स विद जिमी पाजी, बिकॉज़ ही इज अ बिग फैन ऑफ जिमी पाजी. जिमी पाजी की मूवी के सारे गाने जसी को याद है, और जैसे उनके लिए बहुत सारे गाने गाता था याद है, लेकिन हम गाड़ियों बैठे जब बैठे थे. यार ऐसे मत करो, अभी जिम्मी बाजी खुद पंजाबी हैं, वो खुद पंजाबी गाने गाते हैं, खुद भी सुनते हैं वो. बट यू आर अ बिग जिम्मी बाजी. जब मैं कॉलेज में था उस टाइम का एक फिल्म आई थी यारा ना बहारा, जो पंजाबी मतलब उस टाइम सबसे बड़ी फिल्म थी वो. हाँ. तो हमने बड़ी देखी. उनके पास करिश्मा बाइक था जो वैसे हर... जिमी सर कोई बात अच्छी नहीं लगेगी अगर आप बोलोगे. हाँ, मैं आप कॉलेज में थे और साल पहले नहीं चक्कर है. मैंने कॉलेज इसलिए बोला. जसी भाई को पता है कि जिमी भाई यहाँ है नहीं तो ये सुना देता हूँ, यहाँ हो तो सुना नहीं पाते वो. ये जिमी सर के सामने नहीं बोल पाते. नहीं पर लोगों को सबको पता है वो देखने में अभी भी कितने यंग है, मतलब कोई उसमें डाउट नहीं है. पकड़ा पकड़ा. तो वो बाइक थी उनके पास, तो जब मैं तो मेरा ये ड्रीम था कि मेरे पास भी ऐसी बाइक हो, तो तब से देखते आ रहे हैं. जब उनके साथ होते थे तो उनके पुराने वो टाइम की वो फिल्म की बातें गाने सब ऐसे ही गाते रहते थे, तो चलता रहता वैसे तो. मुदस्सर जी सेंटर में जी, जब आप 1 बना रहे थे तब कुछ माइंड में था कि 2 लाएंगे, क्योंकि तभी 3 की बात बार बार हो रही है, तो ऐसा लग रहा है कि 3 कहीं ना कहीं आपके माइंड में है कि 2 हिट हो जाएगी तभी 3 भी लेकर आएंगे. बाल सफेद हो जाएंगे सारे. नहीं, टू आंसर योर क्वेश्चन, जब मैं 1 लिख रहा था या बना रहा था, तो जैसा मैंने अभी किसी से कहा, हम एक बहुत छोटा प्रयास कर रहे थे. जब हमने 1 लिखी थी, हमको अंदाज़ा नहीं था कि इतनी मोहब्बत इतना प्यार ऑडियंस से हमको मिलेगा. उस चीज़ ने हमको उसने हमको ऑलमोस्ट कंपेल किया कि हम उस ऑडियंस से दोबारा रابطہ कायम करें. तो 1 लिखते वक्त या बनाते वक्त मेरे दिमाग में कभी ये नहीं था कि मैं 2 करूँगा. इस वक्त ये बताना ज़रा सा मुश्किल है कि है या नहीं है या क्या है दिमाग में, मगर लेट्स लीव इट टू दैट. लेट्स आई मीन दिस इज़ द मोमेंट फॉर 2, सो यू नो. ये ऐसा इधर थोड़ा चलन भी देखा जा रहा है कि फिल्म हिट हो जाती है एक तो उसका पार्ट 2 आ जाता है, इसको आप किस तरह से देखते हैं? अगर क्या हैप्पी को उतना प्यार नहीं मिलता 1 को, तो 2 आती? मेरा ख्याल है ये बहुत ना एक्चुअली फिल्म मेकर्स का एक बड़ा पर्सनल सा स्पेस होता है. जैसे राय साहब एक बहुत अच्छी बात बोलते हैं, वो हम कई बार ना एज फिल्म मेकर्स एक कहानी को अप्रोच करने की कोशिश करते हैं और बना लेने के बाद भी हमको ऐसा लगता है कि इसका कुछ हमारे अंदर रह गया है, तो वो दोबारा कहने का मन करता है. इट्स अ वेरी पर्सनल स्पेस. नाउ आई एम द लास्ट पर्सन टू बी एबल टू कमेंट ऑन व्हाई अदर पीपल मेक सीक्वल्स, बट फॉर मी दैट रीज़न इज़ वेरी क्लियर. एक कहानी जब आपसे दोबारा आपसे बात करती है और कहीं ना कहीं आपको लगता है कि ये आपको दोबारा बोलना चाहिए, that should be the only one and the primary reason to make a sequel. Hi Sonakshi, mera Sonakshi idhar. Hello. Mera prashn aapse ye hai ki is film mein kaun se aise scene mein aapko bahut zyada acha maza aaya, aur Anand ji se aapse prashn hai ki is baar aap China hi kyun gaye? Pehle aap ji. Mujhe ye pura film karte waqt bahut maza aaya, kyunki har scene itni khoobsurati se likha gaya hai. कहीं ना कहीं उसमें ह्यूमर है, अगर ना चाहते हुए भी इस तरह का ह्यूमर है जहाँ पर आप मतलब अगर वो सिचुएशन भी ना हो तो कहीं ना कहीं आप उसमें ह्यूमर ढूंढ सकते हैं, विच इज़ द ब्यूटीफुल राइटिंग ऑफ मुदस्सर अजीज़. तो पूरा फिल्म ही बहुत ही मज़ेदार था. जैसी आई हैव अ क्वेश्चन फॉर यू.
हाँ, इसका जवाब मेरे ख्याल से आ चुका था पहले, पर हाँ मैं दोबारा दे देता हूँ कि वन में वो पाकिस्तान थी, टू में ये चाइना है. हमारी कोशिश सिर्फ यही रह रही है इसमें कि जहाँ पे भी हमें थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट दिख रहा है उधर हैप्पीनेस फैला दें. पीयूष जी, आपके सामने आप कुछ आपके कैरेक्टर के बारे में बताइए, क्योंकि हम देखते हैं आप फिल्मों में बहुत इंजॉय करते हैं लेकिन ऐसे रियल लाइफ में बहुत शांत रहते हैं. नहीं, खूब एंजॉय करता हूं, ऐसी बात नहीं. नहीं नहीं, मैं सब लोग बात कर रहे थे, कैसी इमेज, कैसी इमेज बनाई है देखो रियल लाइफ में. वो शांत इसलिए उनके पार्टनर इन क्राइम यहां पे नहीं ना. गलतफहमी कहां से आई आपको? ये कहां रियल लाइफ में शांत रहते हैं? कुछ नहीं है, क्या बतलाऊं किस तरह का किरदार होने वाला. अरे था, देखा नहीं आपने पिछले पिछले हैप्पी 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 वन में वो जो था कैरेक्टर वही है, वो थोड़ा रबड़ कर दिया गया, उसको और खींच दिया गया. तो जो उस्मान अफरीदी था वही है. अब इसमें थोड़ा सा एक्सटेंशन है कि ही इज उस्मान अफरीदी आफ्टर द रिटायरमेंट. तो उसके बाद में है उसका, वो आगे चलता है, आगे चल के उस फिर हैप्पी से मिलता है. उसके बाद आप देखिएगा पिक्चर में क्या होता है. उस्मान इज द मान. जैसी एंड कृषिका जी, आपके सामने कुछ आप बताइए कि क्योंकि फर्स्ट पार्ट बहुत ही अच्छा था, आप प्रोड्यूसर हैं, तो सेकेंड पार्ट से भी उतने कलेक्शन की उम्मीद करती हैं, उतनी अच्छी उम्मीद करती हैं? ऑफ कोर्स, एज अ प्रोड्यूसर वही उम्मीद करती हूँ कि बॉक्स ऑफिस का रिजल्ट वैसा ही हो जैसे फर्स्ट का है. बिकॉज इस बार हम डबल धमाल लेके आए हैं, दोनों ब्यूटिफुल हैप्पी, सोनाक्षी एंड डायना देयर इन द फिल्म. सो आई एम श्योर ट्रेलर देख के सबको अब मज़ा आया है. आई कुड सी द रिएक्शन, तो वही हम देखना चाहेंगे कि बॉक्स ऑफिस का कलेक्शन कैसे हो रहा है. हाउ इज़ इट डिफरेंट वर्किंग ऑन अ पंजाबी फिल्म एंड अ हिंदी फिल्म? सेट्स पे कितना डिफरेंस होता है? डिफरेंस तो है, बिकॉज पंजाबी इंडस्ट्री अभी थोड़ी नई है और वहाँ पे जिसे बोलते हैं बजट बहुत लिमिटेड होता है, और यहाँ का सब कुछ मैनेज होता है, सब कुछ मतलब मुझे यहाँ भी लिमिटेड ही होता है पर पंजाब के इससे भी लिमिटेड होता है. बोलने देना, बोलने देना. तो वहाँ पे अच्छा लग रहा है, अच्छा. अच्छा, कोई तारीफ कर रहा है, बोलने दे यार. सो अभी मेरी पहली फिल्म है जो अभी तक मैंने फील किया ये यही किया है, क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री थोड़ी नई है अभी, पर वहाँ पे भी अच्छी अच्छी फिल्में बन रही हैं और मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में वहाँ पे भी और ज़्यादा ऐसे प्रोफेशनलिज्म आ जाएगा, क्योंकि थोड़ा बहुत अभी कम है वहाँ पे. मैंने अभी 4-5 फिल्में की हैं पंजाबी इससे पहले, तो मुझे यही डिफरेंस पता चला अभी तक. पर अभी धीरे धीरे आगे करूँगा नेक्स्ट फिल्म में, तो जो मुझे फील होगा मैं आपको बताता जाऊँगा. Also, भी हम लोगों ने आपको एकदम मस्त वाली चाइनीज मैंडरिन बात करते हुए सुना है, थोड़ा सा कुछ डायलॉग याद है तो? निहाओ वो दनिंग जुशी खुशवान सिंगे. Okay, I know something in Mandarin which I want to say for you. वो आईनी, do you know what it means? वो आईनी. वो नहीं आई. I love you. It means I love you. मेरी. Thank you. Love you too. Oh, I thought she's talking about Jhumpa Ji. वो आईनी. वो happy है इस फिल्म में, तो कितनी bonding होगी? कितना हैप्पीनेस होगा, कितना वॉर होगा, कुछ बताइए जरा कुछ अंदर. डबल हैप्पीनेस आपको तो क्या वॉर ही चाहिए ना. हाँ, बस वॉर ही चाहिए. वन मोर थिंग टू वॉर, अपार्ट फ्रॉम यू टू ही इज अनदर वन हु इज सपोर्टिंग कलर येलो. हां, ऑफ कोर्स, दैट्स व्हाई आई आस्क्ड यू. आप भी हैप्पी है? नहीं, बहुत बहुत मजा आया हम दोनों को. इन फैक्ट आई वाज लुकिंग फॉरवर्ड टू वर्किंग विद डायना आल्सो, क्योंकि मैंने जब पहली फिल्म देखी मुझे बहुत पसंद आई. All of them, Jimmy sir, Piyush ji, Mudassar, Diana, Ali. मतलब फिल्म देखते ही मतलब दिल जो खुश हो जाता है ना, वैसी वाली फिल्म थी. एंड आई वाज श्योर कि ये फिल्म भी ऐसे ही बनेगी. एंड ट्रूली वी जस्ट हैड अ वंडरफुल टाइम शूटिंग. आई कुडंट बी हैप्पियर दैट सोनाक्षी वाज द वन टू प्ले हैप्पी इन दिस फिल्म, बिकॉज शी इज जस्ट रियली नाइस एंड चिल्ड आउट एंड जस्ट स्वीट एंड फुल ऑफ हैप्पीनेस, सो इट फिट परफेक्टली. इसके लिए फिल्म देखने तुम जरूर जाओगे, अब मैं नहीं बता रहा. बड़ा अच्छा सवाल है वैसे आपका, लेकिन है फिल्म में जवाब. इसका जवाब मत दे देना. कभी तो नहीं, कभी तो भी मेरे के बाहर जाना, कभी तो है. ऑलराइट गाइस, थैंक यू सो मच. थैंक यू टू ईच वन ऑफ यू. थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू फॉर बीइंग हियर. थैंक यू.
में जाना चाहेंगे, कितना मजा आ रहा है और किस तरह का गाना है? It's a fun song. It's a very fun party song. It's catchy. It's, have you heard it? You just heard it. What did you think? So it's a really fun song. It's been sung by Mika, who was a pleasure to work with, and choreographed by Caesar, who I have worked with before. So it was, you know, it was very comfortable, and it was very fun to be back and to be, you know, doing these steps, which are, you know, quite, they were quite catchy and the numbers catchy. So I had a good time. It was a bit tiring because we shot for 2 nights in a row, but worth it. आपको जो अटायर है वो भी काफी डिफरेंट है और काफी इंटरेस्टिंग लग रहा है, उसके बारे में भी बोलिए। दिस या इंडियन या सो इट्स यू नो इट्स इन कीपिंग विद द थीम एंड द वाइब ऑफ द सॉन्ग व्हिच इज गबरू रेडी टू मिंगल. सो आई थिंक इट वाज लाइक द परफेक्ट आउटफिट एंड आई फेल्ट गुड इन इट. सो आपको लगता है ये गाना जो है ब्लॉकबस्टर होने वाला है, ये मेन एलिमेंट होने वाला है पूरी फिल्म का? I hope so. I mean, the film has a lot of nice music, but different kind of music. This is the only, probably the only like fast, catchy party song, and the rest of the film has more soulful, you know, Sufi, like the one we just released, Tera, Aashiq Tera, and there's a lot of other good stuff coming up. But that's a very different genre of music. That's more, you know, slow and soulful and beautiful lyrics, and this is the only party fun song. I didn't do Love Aajkal. Yes. कितना different है दोनों में? Very different. Also because the characters are so different. So the whole approach to the song was different. Meera was a very shy, reserved, quiet character, and that song was part of the script and part of the film. So it was in keeping with that. This is not part of the film per se, it's more right at the end, you know, where everyone's just having a good time and it's like partying or whatever. So it's not sticking to the story in any way, but it is an extension of the character, which like I said is very different from Meera. So this is a completely different zone, that was a completely different zone. Yeah, I'm going to do more, don't worry, I'm not going to Bhago this time. I'm sorry, why did I take a long break? I was actually, I guess there's a right time for everything, and I was kind of waiting for and looking for the right script. I was meeting people, I was reading scripts, but it somehow nothing ever clicked, and this was the first script that clicked with me when I felt like it made sense to do this after so long. It made sense to do a film in which the character is completely different from the first one that I did, so it gave me, you know, more to do. It was a challenge for me, so that's why I wanted to do this. Oh god, I haven't even thought of that. It's like one step at a time, let's just wait for 19th August. What kind of cinema you want? I'm sorry? I have a certain sensibility, and I guess for me it's more like when I read a script, if I really like it and, you know, it interests me and excites me, I get bored very easily. So when I read a script and I like it, that's something that I want to watch maybe, and something, you know, that I want to read, then I want to be associated with something like that. Also, character wise, I'd like to play different kinds of roles and not maybe stick to the same thing, because I like to do things that are challenging for me. Otherwise, what's the point of doing the same thing again? Which in the beginning I thought, like after Cocktail, I thought, okay, I'll play the same kind of role because it's safe and I know how to play it and it's very close to me. But then I thought about it, I had so many years to think about it. I thought about it and I said, why not do something completely different? So here I am. Aapki co-star Abhay Deol aur Ali Fazil ke saath aapka kaisa experience? It was a really good experience because they were... it was a really good experience working with Abhay and Ali, because they're both really fine actors, and it was very easy to work with them because you just have to react off of them when you're in a scene with them. So it was a lot to learn, of course, from both of them. Thank you. Gabru Ready to Mingle, ye gana, I think jab ye aaya main super excited tha. I was too much excited, first of all because I'm always excited to work with Anand Rai, whether he's producing, directing, because I did Ranjana with him, I did Tanu Veds Mannu Returns with him, and now this, when I saw the trailer, he showed me the trailer much before y'all could see it, so I was super excited. I said, sir, ye galat hai, mujhe isme aapne gana nahi diya, ye nahi diya, wo nahi diya, so I was very irritated, but I was leaving for Ooty for a Kannada movie, and he called me saying, गाना है, करना है क्या?
मतलब सर मैं अभी जा रहा हूँ, तो उन्होंने फिर बोला कि नहीं डोंट वरी आई लाइक जस्ट द डेट, मिक्का है एंड डायना है, आई वॉज टू एक्साइटेड। उन्होंने गाना भेजा, मैं ऊटी में ड्यूरिंग माई शूट उधर शाम को आई वॉज रिहर्सिंग, सेट द सॉन्ग सेंड इट टू हिम, उन्होंने हुक स्टेप सेलेक्ट किया एंड आई प्लान द फुल सॉन्ग एंड फिर अल्टीमेटली उन्होंने मुझे एक बॉम्ब दे दिया कि दो दिन में शूट करना है, तो मैं डरा हुआ था लेकिन आई थिंक वी हैव अचीव्ड इट एंड गाना सुपर हिट होने वाला है बिकॉज ऑडियो इज माइंड ब्लोइंग। मिक्का इज डन अ फैबुलस जॉब, डायना इज लुकिंग सुपर प्रिटी एंड शी इज डांस्ड एंड शी इज डांस्ड लाइक अ हैप्पी गर्ल हु शी इज प्लेइंग द कैरेक्टर एज, सो आई थिंक इट्स गोइंग टू बी ओवरऑल सुपर। आई एम एक्साइटेड टू सी इट, टू एडिट इट एंड टू सी द फाइनल प्रोडक्ट। See, this is not the first time I'm working with her. Tumhi Wo Bandhu was my song. So I think, as you all know, Bosco sees her. Bosco is my partner, sees her, here I am. So Tumhi Wo Bandhu was our song. And after that, I think Diana again, after so many years, she's too beautiful and too cute to me to shout at her or to correct her because anything she does looks very beautiful. So, and her poi, her appearance, there's nothing bad about her, I can say. How do you see her as a dancer? I won't say that she's a fabulous dancer, but she knows her job. She knows what exactly to do when and how to perform. She's a performer than a dancer. So I think that's what I like. Because being a performer is much challenging than being a dancer. I hope so. मैं ये guarantee तो नहीं दे सकता हूँ, लेकिन गाना hit है audio wise. Diana अच्छी लग रही है, मीका ने अच्छा perform किया है, मैंने अच्छा choreograph किया है, अच्छा direct किया है. I hope public को पसंद आए, I hope everyone likes it. I hope first five में तो आए. Thank you so much. जी पहले तो माफ़ी चाहूँगा मैं आप लोगों से क्योंकि क्या है 36 घंटे से लगातार काम करने की वजह से इस वक्त मेरी शक्ल कुछ ऐसी लग रही है कि मुझे ये भी नहीं पता कि इस वक्त यहाँ आना चाहिए था कि नहीं, बट ये खुशी मुझे यहाँ पे लाई है कि हमने एक बहुत अच्छा गाना शूट किया है और बहुत अच्छी तरह शूट किया है और ये मेरा पहला इत्तेफाक था सीज़र साहब के साथ काम करते हुए, वॉज ग्रेट फन, ही हैज़ अ ग्रेट टीम and you know we had opportunity to do lots of different things jo kabhi kabhi film mein hum kar nahi sakte, jo thoda sa quirky hota hai, naughty hota hai, to wo hum aksar in videos ke through communicate karte hain, to mazedar hote hain aise shoot. ye gana kya promotion song bhi dekhiye film mein record kiya hua koi bhi gana agar uski promotion ka hissa bane to wo promotional song hi hota hai, तो मुझे इस टैग के बारे में तो पता नहीं कि प्रमोशनल सॉन्ग क्या होता है और क्या नहीं होता है, बट हाँ ये गाना बेहद मतलब हैप्पी का जो किरदार है उसको एक मज़ेदार तरीक़े से ऑडियंस तक पहुँचाने का एक माध्यम है, ये इस तरह का गाना है और ज़ाहिर है क्योंकि फ़िल्म का गाना है तो फिल्म में के प्रमोशंस में तो काम आएगा। एज एन एक्ट्रेस और डांसर के तौर पर देखिए मेरी प्रोफेशनल रिलेशनशिप उनके साथ बेहद बेहतरीन रही है इस फिल्म में और मैं समझता हूँ कि जितनी हार्ड वर्किंग वो हैं और जितना वो ये बात किसी से छुपी हुई नहीं है कि हरप्रीत कौर जो है हैप्पी वो उनकी ज़ाती ज़िंदगी से काफ़ी दूर का किरदार है, यू नो, तो उस किरदार के लिए एक्टर को एक नॉर्मल लेवल से ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और ये अपने आप में एक सबूत होता है उस एक्टर के प्रोफेशनल और कम्पेटिटिव होने का कि वो इस तरह की स्क्रिप्ट का चैलेंज एक्सेप्ट करे और फिर उस पर खड़ा उतरने की कोशिश करे, तो मुझे लगता है बड़ी मज़ेदार एक्टर हैं और शी हैज़ अ ग्रेट फ्यूचर अहेड ऑफ हर इंशाल्लाह। सर आजकल फिल्में आजकल लीक हो जा रही हैं पायरेसी का बहुत, जी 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 जी, हैप्पी भागजाई के लिए जी किस तरह की तैयारी की? देखिए पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि फ़िल्म मेरी हो किसी और की हो, चाहे ग्रेट ग्रैंड मस्ती हो या उड़ता पंजाब हो या हैप्पी भाग जाएगी हो, हम सब
एक इंडस्ट्री है, एक फ्रेटर्निटी है. तो मेरा ख्याल है कोई एक फिल्म अपने लिए कोई प्रिकॉशन ले ले, मुझे नहीं लगता कि हमारी फ्रेटर्निटी इस तरह काम करती है. जो किसी और फिल्म के साथ हुआ वो किसी भी और फिल्म के साथ नहीं होना चाहिए, इसलिए क्योंकि फिल्में बनती हैं ताकि आप लोगों का मनोरंजन कर सकें, वो आपको एक पर्टिकुलर माध्यम तक पहुंच सकें, और ज़रूरी होता है कि उसको इतना चांस तो दिया जाए कि वो उस माध्यम से बाहर आए कम से कम, है ना. बड़ी तकलीफ़ होती है कि जब आप ही के सोसाइटी का वॉचमैन आपकी फ़िल्म मोबाइल पर देख रहा होता है ना. यही कहूँगा कि जो अभी 2-3 रोज़ पहले मैं अखबार में पढ़ रहा था कि साजिद भाई एंड मुकेश जी केम टुगेदर एंड बिकॉज डिशुम वॉज राउंड द कॉर्नर एंड दे केम अप विथ द इनक्रिप्टेड हार्ड ड्राइव प्रोसीजर फॉर यू नो निगेटिंग एनी पॉसिबिलिटी ऑफ एनी लीक. इंशाल्लाह हम भी वो फॉलो करेंगे और यहाँ से आगे सभी करेंगे. और मैं उम्मीद करता हूँ कि कोई भी शख्स जो ये इस तरह की चीज़ अपने एक ज़ाती फ़ायदे के लिए कर रहा हो वो इस बात को समझे कहीं डीप डाउन कि ये चोरी है और सिर्फ चोरी है. इसको आप कोई और नाम नहीं दे सकते. हमने इसको बड़ा खूबसूरत सा अंग्रेज़ी नाम दिया हुआ है, पायरेसी. दरअसल ये थेफ्ट है. इसको हिंदी में चोरी कहते हैं. नहीं, ज़िम्मेदार तो वो पर्टिकुलर शख्स होता है, देखिए, जो ये उस वक्त कर रहा है ना. वो शख्स कोई भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है. वो फिल्म के पोस्ट प्रोडक्शन के दौरान का कोई शख्स हो सकता है, वो सेंसर बोर्ड का कोई शख्स हो सकता है, वो किसी और बोर्ड का कोई शख्स हो सकता है. वो अलॉन्ग एक एक फिल्म की जर्नी बड़ी लंबी होती है. जब तक वो एडिट से निकल के आप तक पहुँचती है तब तक कई लोग उस फिल्म पर काम करते हैं अलग अलग स्टेजेस पर. तो कोई डिपार्टमेंट इसके लिए ज़िम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता. ये उस व्यक्ति विशेष की गलती है जो उस वक्त जिसका ज़मीर गवारा करता है कि वो ऐसी हरकत कर जाए. अब वो व्यक्ति विशेष किसी भी डिपार्टमेंट का हो सकता है. तो यू कांट प्लेस अ ब्लेम ऑन एनीबडी, यू नो. थैंक यू, थैंक यू, गॉड ब्लेस यू. Every year it just keeps getting better, better and better, and we come up with some really fun concepts. This time, actually, this was our quickest shoot. We finished in a span of 50 seconds flat. We were done. Now, after that, we had a photo session with the kids. Then we had a photo session with Dabu, and plus the calendar session. So yeah, it was quite fun, and all in a span of like some, okay, not 50 seconds, maybe about 35 minutes. But yeah, good fun. We came up with this concept where I'll try out different expressions and he'll make a collage out of it, and I'm waiting to see the result because it's going to be a lot of fun. It was a lot of fun for me to shoot, try out different stuff, and Dabu behind the lens, so automatically all sorts of expressions come out. So yeah, it was good fun. Yeah, thanks Dabu, and looking forward to this calendar again. Yeah. Shooting for Dabu is like, is the easiest thing to do. He's somebody who just lets you be in front of the camera. He does his stuff and he lets you be who you want to be in front of the camera that day, which I really appreciate. Being a Gemini, I like being a different person every time I shoot. So yeah, it was good fun, and he's somebody who's so easy to work with. Yeah, I really wanted to be there myself, so made the time, made it happen, and I'm glad I did, because it's gonna be it was one of my funnest shoots so far, and I'm sure the result is gonna be the same as well. Hi, this is Sonakshi Sinha. Watch out for my shot in Dabu Ratnani's 2015 calendar. My shot is quirky, crazy, mad, a little bit psychotic, a whole lot of expressions, fun. Yeah. Sonakshi's picture, I mean, there's 1, 2, 3, 4, 5, 16 Sonakshis in one picture. I mean, I think it's something that I'd done before, where I've experimented. Ever since I've been shooting film, you know, I've always had a few actors who've had an amazing collection of expressions, and I used to look at the contraction and I used to say all 36 shots look different when we used to shoot film. With Sonakshi again, I think we've managed to recreate a contact sheet where we've got 16 varied, funky, mad expressions, and she left no stone unturned. She just went completely berserk. We had 42 pictures, not 16. It was a hard time to kind of bring it down and choose the best 16.
So and we worked on a really funky hairstyle with her new haircut and her red hair. Yeah, I mean it's looking crazy.
Thank you.
Thank you.
Thank you.